सूर्यदेव भी आज थोड़े हल्के हैं। इतनी गर्मी में बारिश से थोड़ी राहत तो मिली, लेकिन जिस हिसाब से सूर्यदेव निकले हुए ना आज, उस हिसाब से ह्यूमिडिटी भी बढ़ रही है धीरे धीरे। अब तो इस बार तो लगता है लू से पहले ह्यूमिडिटी आएगी। पूरी रोड यहाँ पे गिली है, पीछे नहीं थी कुछ, लगता है कोई बादल था यहाँ पे जो बरस के चले गए। इंद्रदेव जी भी पूरी जगह नहीं बरसते, थोड़ी थोड़ी जगह बरसते हैं। तो पहुंचे हैं बल्लभगढ़ और यहाँ लगता है जोर की बारिश हुई है, बहुत तेज बारिश हुई है। पूरा शीशा देखो कैसा गंदा सा हो गया, अब उतर के साफ करना पड़ेगा शीशा, नहीं तो वीडियो एकदम ब्लर ब्लर आएगी। थोड़ा टाइम से निकलने का ये फायदा हो गया कि इस फ्लाईओवर पे जाम नहीं मिला, नहीं तो इस फ्लाईओवर पे इतना जाम मिलता है ना।